हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं न्यूजी के चैनल। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वन प्लस अपना नया स्मार्टफोन वन प्लस 8 जिसके दोस्तों सारे स्पेसिफिकेशन आ गए हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम इस स्मार्टफोन के फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस की बात करेंगे दोस्तों। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए अगर, और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, जिससे दोस्तों नए नए स्मार्टफोन से जुड़ी सारी जानकारी आपको मिलती रहेगी। जैसे कि दोस्तों फीचर्स, स्पेसिफिकेशन, ये सारी जानकारी आपको मिलती रहेंगी। तो दोस्तों वन प्लस 8 काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन के इसके फीचर भी दोस्तों काफ़ी अच्छे हैं। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको 6.55 इंचेस की फुल एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। स्टोरेज की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको 8 GB की रैम और 128 GB की इंटरनल स्टोरेज दी गई है। कैमरास की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप होगा बैक में, जहाँ प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल का होगा, प्लस 16 मेगापिक्सल का कैमरा होगा, प्लस 2 मेगापिक्सल का कैमरा होगा। फ्रंट कैमरे की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर सिंगल कैमरा दिया गया है, जिसके अंदर प्राइमरी कैमरा 16 मेगापिक्सल का है। बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको 4300 mAh की बड़ी बैटरी दी गई है। साथ में दोस्तों 30 वाट का फास्ट चार्जर भी दिया गया है। और दोस्तों प्रोसेसर की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 865 प्रोसेसर दिया गया है। दोस्तों ये प्रोसेसर काफ़ी लेटेस्ट प्रोसेसर है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो दोस्तों इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का वर्जन 10 दिया गया है। तो दोस्तों ये थे सारे स्पेसिफिकेशन वन प्लस 8 के। और दोस्तों वन प्लस का और एक स्मार्टफोन है जो दोस्तों वन प्लस 8 प्रो, वो फ़ोन भी काफ़ी अच्छा है। उसके दोस्तों मैंने सारे स्पेसिफिकेशन एक वीडियो में बताया, जिसका लिंक दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिए। और ऐसे नए नए स्मार्टफोन से जुड़ी सारी जानकारी के लिए दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।